हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल। तो आज हम शुरू करते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास। तो लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट से, और उसकी हम एक केस स्टडी जो है मिस कर गए थे, तो हम आज उसको हम कंप्लीट करेंगे। तो क्लास शुरू करने से पहले एक मोटिवेशनल कोट। तो देयर इज नो एलिवेटर टू सक्सेस, यू हैव टू टेक द स्टेयर्स। सो इट मीन्स कि हमें अगर सक्सेस अचीव करनी है तो हमें शॉर्टकट नहीं ढूंढने होंगे, हमें मेहनत करनी पड़ेगी और स्टेयर से स्टेप बाय स्टेप हम सक्सेस को अचीव करेंगे। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट टुडेज क्लास। सो आज का जो क्लास है उसमें हम कवर करेंगे ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट एंड व्हाट इज केस स्टडी। हम अंडरस्टैंड करेंगे क्योंकि केस स्टडी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बिजनेस स्टडीज में मैक्सिमम क्वेश्चन जो हैं केस स्टडी से आते हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट, हाउ द मैनेजमेंट इज इंपॉर्टेंट एंड व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। तो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट पॉइंट। तो ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट। तो ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट क्या है? These are the ends towards which the activities of an organization are directed. यानी किसी भी कंपनी की जो अल्टीमेट एम है वो क्या है, उसके गोल्स कि किस डायरेक्शन में वो काम कर रही है, राइट? तो इसको हम 3 कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। पहला ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, दूसरा सोशल ऑब्जेक्टिव और तीसरा पर्सनल ऑब्जेक्टिव। सो लेट्स गो थ्रू विद द फर्स्ट वन, ऑब्जेक्टिव organizational objective. So organizational objective, read it on your screen. These objectives aims at prosperity and growth of the organization. Generally it is assumed that profit maximization is the main objective of every organization, but it is not true. यानी कि अल्टीमेट एम जो है वो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं है, इसके साथ और चीजें भी आती हैं। जो जितने भी लीडिंग हमारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो सिर्फ प्रॉफिट पर फोकस नहीं करती हैं। प्रॉफिट इज इंपॉर्टेंट, बट उसके साथ साथ दूसरे ऑब्जेक्टिव्स भी उतने ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, राइट? तो पहले हम डिस्कस करते हैं ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, जिसमें हम 3 पैरामीटर्स पे इसको हम देखेंगे। सो फर्स्ट इज सर्वाइवल, अर्निंग एनफ रेवेन्यूज टू कवर कॉस्ट, management by taking positive decisions with regard to different business activities ensure survival of business for long term। यानी कि अगर आप लॉन्ग टर्म स्टे करना चाहते हैं तो पहला स्टेप क्या है? सर्वाइवल, यानी आपको कॉस्ट कवर करनी पड़ेगी। वंस यू स्टार्टिंग कवरिंग योर कॉस्ट, देन द नेक्स्ट स्टेप इज प्रॉफिटेबिलिटी। तो दूसरा स्टेप हमारा हो जाता है प्रॉफिटेबिलिटी। आप प्रॉफिट अर्न करना शुरू कर देते हैं। यू स्टार्ट अर्निंग एडुकेट प्रॉफिट इन ऑर्डर टू सर्वाइव एंड ग्रो। प्रॉफिट प्रोवाइड अ वाइटल इंसेंटिव फॉर द कंटिन्यूटी ऑफ एनी बिजनेस, राइट? सो प्रॉफिटेबिलिटी, वंस यू अचीव द प्रॉफिटेबिलिटी ओवर द पीरियड ऑफ टाइम यू ग्रो। यानी अगर आपने एक फैक्ट्री से स्टार्ट किया, देन यू स्टार्ट ऑफ विद द नेक्स्ट फैक्ट्री, तो ओवर द पीरियड ऑफ time you able to grow your business, right, with the help of profit and then the growth। तो जब आप प्रॉफिट मेक करेंगे तो ईयर बाय ईयर आप एक्सपेंशन आना शुरू हो जाएगा आपके बिजनेस में। स्टेप बाय स्टेप आप मूव करेंगे। सो दीज आर द 3 पॉइंट्स, सर्वाइवल, प्रॉफिटेबिलिटी एंड ग्रोथ। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। सोशल ऑब्जेक्टिव्स। सोशल ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं? हमने 11th में पढ़ा था सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, दैट एवरी बिजनेस हैज रिस्पॉन्सिबिलिटी टूवर्ड्स द सोसाइटी। बिकॉज आप अपना बिजनेस जो है वो किससे कर रहे हैं? आप अपना बिजनेस जो है वो सोसाइटी से ही कर रहे हैं, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप सोसाइटी को वापस दें, राइट? तो सोशल ऑब्जेक्टिव आर अलाइंड फॉर दैट थिंग ओनली। सो मेजर सोशल ऑब्जेक्टिव जो है ऑर्गेनाइजेशन के, वो क्या क्या है? जैसे कि आप देख रहे हो, सप्लाई ऑफ क्वालिटी प्रोडक्ट। जब आप क्वालिटी प्रोडक्ट देते हैं तो आप अपना सोशल ऑब्जेक्टिव मीट कर रहे हैं। आप यू आर गिविंग सोशल, यू आर
accomplishing your social objective by giving quality product, then paying taxes honestly and promptly, then using environment friendly methods of production, and giving employment opportunities to disabled section of the society, and then providing basic amenities like schools, crèches, and all these kind of amenities to people, to your employees. All these are some examples of social objective. Then the next one is personal objective. Personal objective are related to the employees of the organization, as employee are most important resources of every company, and satisfied and motivated employees contribute maximum for the organization. जितना आपके employees satisfy होंगे उतने chances है कि आपकी कंपनी जो है better perform करेगी, right? तो जो पर्सनल हमारे ऑब्जेक्टिव हैं उसमें आते हैं गिविंग द कॉम्पिटिटिव सैलरी टू योर एम्प्लॉइज and giving them promotion, training, personal growth, development of employees to fulfill esteem and other higher level needs of employees. Then peer recognition, self-respect, respect for colleagues. These are the social needs. Then good and healthy working conditions for safety of employees. All these are the personal objectives of the any business organization, right? तो ये हो गया हमारा तीनों points. तो अब हम एक केस स्टडी की बात करेंगे. अब नेक्स्ट स्लाइड जो है उसमें हम अंडरस्टैंड कर रहे हैं, क्योंकि रेगुलरली एवरी टॉपिक के बाद हम केस स्टडी डिस्कस कर रहे हैं, तो हमें ये अंडरस्टैंड करना भी जरूरी है कि केस स्टडी क्या होता है. सो जस्ट रीड द स्क्रीन. बिजनेस केस स्टडीज आर यूजुअली समराइज ऑफ रियल बिजनेस scenarios or fictitious accounts of a business situations or dilemma. Further, business case studies can illustrate business theory and show the application of such theories. यानी कि जो हम थ्योरी में पढ़ रहे हैं, बिजनेस की थ्योरीज में जो हम बात कर रहे हैं, प्रिंसिपल्स की, मैनेजमेंट की, वो हम उसके रियल टाइम एग्जाम्पल, रियल लाइफ सिनेरियोज जो हैं एज ए केस स्टडी की फॉर्म में हम लेके आएंगे क्वेश्चंस के अंदर, और हमें आइडेंटिफाई करना होगा कि कौन से कंसेप्ट जो हैं थ्योरी के वो हमें उसमें आइडेंटिफाई करने होंगे. तो बहुत इंपॉर्टेंट है बिजनेस स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन केस स्टडी के फॉर्म में पूछे जाते हैं एग्जाम में. ठीक है बेटा, तो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे. हमने ये तो समझ लिया कि केस स्टडी क्या होता है, तो अब हम इससे रिलेटेड जो भी हमने ऑब्जेक्टिव्स पढ़े उससे रिलेटेड ये केस स्टडी अटेम्प्ट करते हैं. सो जस्ट रीड ऑन योर स्क्रीन. द मैनेजर ऑफ अल्फा लिमिटेड इज वेरी एफिशिएंट एंड इफेक्टिव एंड मेक श्योर ऑल द एम्प्लॉइज एंड वर्कर्स इन हिज टीम परफॉर्म द टास्क ऑन टाइम विद मिनिमम कॉस्ट. तो ये अल्फा लिमिटेड जो है वो फोकस करता है किस पे? टू सी दैट एम्प्लॉइज और जो वर्कर हैं उसके वो काम करें विद मिनिमम कॉस्ट. तो मिनिमम कॉस्ट पे इनका मेन फोकस रहता है. हिज मेन फोकस इज ऑन कॉस्ट कटिंग. सो ही नेवर लिसन टू द डिमांड ऑफ द वर्कर्स फॉर इंक्रीजिंग वेजेस. और वो सुनता भी नहीं है उनकी कि भाई उनकी जो डिमांड है इंक्रीजिंग वेजेस की. ही नेवर लिसन टू देम. ही गिव्स नो अपॉर्चुनिटी फॉर प्रमोशन ऑल्सो. सो एज अ रिजल्ट वर्कर्स स्टार्टेड बिकमिंग फ्लस्ट्रेटेड. तो वर्कर्स जो है वो फ्लस्ट्रेट होना शुरू हो गए हैं एंड दे बिकम डिसहार्टेंड बिकॉज ऑफ दिस. सो इस केस स्टडी में हमें जो क्वेश्चन है वो क्या है? विच ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट कुड नॉट बी अचीव्ड बाय द मैनेजर. तो यहां पर कौन सा ऑब्जेक्टिव वो अचीव नहीं कर पा रहा है? तो अगर हम इसमें देखें दैट हिज मेन फोकस इज ऑन कॉस्ट कटिंग, सो ही नेवर लिसन टू द डिमांड ऑफ द वर्कर फॉर इंक्रीजिंग वेजेस. तो यहां पर जो एम्प्लॉइज हैं उनकी पर्सनल जो ऑब्जेक्टिव है उसकी बात की जा रही है. तो यहां पर हम बात कर रहे हैं किसी पर्सनल ऑब्जेक्टिव की. सो इस क्वेश्चन का आंसर होगा पर्सनल ऑब्जेक्टिव. और दूसरा जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, स्टेट अदर टू ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट. तो बाकी के दो ऑब्जेक्टिव कौन कौन से हमने डिस्कस किए? ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव और सोशल ऑब्जेक्टिव, राइट? तो ये हो गई हमारी केस स्टडी नंबर 1. चलिए अब आते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे. ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा
significance or importance of management. So management, as you can see on the slide, management is a life-giving element in every business. Without it, the resources of production remain resources. यानी मैनेजमेंट के बगैर जो रिसोर्सेज हैं वो रिसोर्सेज ही रह जाएंगे, उनको हम प्रोडक्शन में चेंज नहीं कर पाएंगे. तो इससे हम समझ सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंस है मैनेजमेंट की. मतलब वो सारी डायरेक्शन जो है मैनेजमेंट से हमें मिलती है, जिससे हम अपने जो रिसोर्सेज हैं उसको हम कन्वर्ट कर पाते हैं प्रोडक्शन में. राइट. तो अब इसको हम पॉइंट वाइज हम इसको जो इंपॉर्टेंस के पॉइंट हैं उनको डिस्कस करेंगे. तो पहला पॉइंट है मैनेजमेंट हेल्प इन अचीविंग ग्रुप गोल्स. तो मैनेजमेंट हेल्प करता है किस चीज में? फॉर अचीविंग द ग्रुप गोल्स. इंडिविजुअली कोई भी चीज हम नहीं कर पाते हैं, ग्रुप में करते हैं, तो ग्रुप गोल्स को हम अचीव कर रहे हैं. सो इट इंटीग्रेट एम्प्लॉइज ऑब्जेक्टिव्स विद ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव. यानी कि हमें क्या करना है? इंटीग्रेशन करना है. किसका? एम्प्लॉइज के ऑब्जेक्टिव्स का. किसके साथ? ऑर्गेनाइजेशनल के ऑब्जेक्टिव्स के साथ. इसको एक एग्जांपल के साथ समझते हैं. एज ए सेल्स मैनेजर, अगर हमारा इंडिविजुअल एज ए एम्प्लॉय, मेरा इंडिविजुअल टारगेट क्या होगा कि मुझे कार लेनी है, ये मेरा इंडिविजुअल या पर्सनल ऑब्जेक्टिव हो सकता है, और उसके लिए मुझे एक कुछ अमाउंट की जरूरत होगी. अब इसको अगर हम कोरिलेट कर दें हमारे ऑर्गेनाइजेशनल के ऑब्जेक्टिव के साथ कि मेरे को इतना रेवेन्यू जनरेट करना पड़ेगा, इतना इंसेंटिव मुझे मिलेगा, तो मेरा जो ड्रीम है, जो मेरा पर्सनल ऑब्जेक्टिव है, उसको मैं पूरा कर पाऊंगा. तो इस तरीके से हमें इंटीग्रेशन करना होता है एम्प्लॉइज के जो ऑब्जेक्टिव हैं उनको ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव के साथ. राइट. तो ये हो गया पहला हमारा इंपॉर्टेंस मैनेजमेंट की. तो मैनेजमेंट इस चीज को कंडक्ट करता है, इंटीग्रेट करता है. देन मैनेजमेंट इंक्रीजेस एफिशिएंसी. मैनेजमेंट की वजह से एफिशिएंसी जो है बढ़ती है एम्प्लॉइज की, क्योंकि इसमें हम इसके प्रिंसिपल हमें गाइड करते हैं कि मिनिमम कॉस्ट में हम मैक्सिमम आउटपुट निकालें. राइट. तो ये अनदर इंपॉर्टेंस हो गई इसकी कि भाई जो एफिशिएंसी है वो बढ़ती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की. फिर आता है हमारा तीसरा पॉइंट इंपॉर्टेंस का, मैनेजमेंट क्रिएट्स ए डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन. मैनेजमेंट जो है वो डायनेमिक करती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को. डायनेमिक यानी कि जो अडेप्ट कर रहे हैं हम चेंजेस से. क्योंकि अगर हम देखें, फर्स्ट रीड द लाइन्स ऑन द स्क्रीन, कन्विंसिंग एम्प्लॉइज टू एक्सेप्ट चेंज, updating and modifying objectives and other activities of organization from time to time. यानी कि टाइम टू टाइम क्या करना होता है? हमें अपडेट करना पड़ता है. जैसे पहले हम टाइपराइटर यूज करते थे और उसके बाद हम कंप्यूटर यूज करना हमने शुरू कर दिया. राइट. तो टाइम टू टाइम हमें चीजों को अपग्रेड करना पड़ता है. तो मैनेजमेंट हमें सिखाता है कि कैसे. पहले तो हम रिलेक्टेंट होते हैं कि हम कंफर्ट जोन में चले जाते हैं कि भाई इसको चेंज ना करें, उसी में कंफर्टेबल है. लेकिन जब वो चेंजेस हो जाते हैं तो उसी को हम फिर उसमें कंफर्टेबल फील करना शुरू कर देते हैं. राइट. तो ये हमारा हो गया तीसरा पॉइंट. चलिए अब आता है हमारा चौथा पॉइंट, मैनेजमेंट हेल्प इन अचीविंग पर्सनल ऑब्जेक्टिव. तो जैसा कि हमने पिछले पॉइंट्स में पढ़ा कि हमारे जो पर्सनल ऑब्जेक्टिव हैं, अभी जैसे हम बात कर रहे थे कि भाई इंटीग्रेशन हो रहा है, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव से हमारे पर्सनल ऑब्जेक्टिव को इंटीग्रेट कर रहे हैं. तो जब हम हमारे ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव को मीट करेंगे तो हमारे इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव भी उसमें मीट होंगे. राइट. तो मैनेजमेंट हेल्प करता है इन अचीविंग द पर्सनल ऑब्जेक्टिव ऑल्सो. देन लास्ट पॉइंट, मैनेजमेंट हेल्प इन डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी. तो मैनेजमेंट हेल्प करता है किस चीज में? डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी. बिकॉज क्या हो रहा है कि जब प्रॉफिट जनरेट हो रहा है तो एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ सब लोग जुड़े हुए हैं, एम्प्लॉइज, डिस्ट्रीब्यूटर. So there are so many people who are associated with a organization. So when a organization grow, so each and every individual whosoever is attached to that organization, everyone grow, and that organization contribute to the GDP also. So this is how the development of society will happen. Right. So these are the some points of significance of management. I hope you have understood all the points. चलिए अब इसकी केस स्टडी हम डिस्कस कर लेते हैं. So just see and read the case study on your screen. ABC Limited is running a chain of fast food restaurant in India. ABC Limited जो है फास्ट फूड चेन्स रन करता है इंडिया में,
the business was flourishing, but over last 2 years they observed that the revenue and profit is declining. यानी कि लास्ट 2 years से उनका जो रेवेन्यू है वो डाउन होना शुरू हो गया है. The management observed that with the entry of new fast food chains from across the world, people are shifting to these restaurants. यानी कि अब नई नई जब आने शुरू हो जाती हैं, जब मैकडोनल्ड्स आ रहा है या डोमिनोज है, इस तरह की जब नई फूड चेन्स आती हैं, तो जो लोकल हमारी फूड चेन्स होती हैं उनको एक मार्केटिंग कंपटीशन उनसे मिलना शुरू हो जाता है. राइट. सो द मैनेजमेंट प्लान टू ऐड न्यू वेराइटी ऑफ फूड आइटम इन देयर मेनू. तो मैनेजमेंट ने क्या प्लान किया कि वो नया मेनू ऐड करेंगे, नए आइटम्स जो हैं अपनी मेनू के अंदर ऐड करेंगे. सो फॉर दैट दे सेंड देयर एफिशिएंट एम्प्लॉइज अब्रॉड फॉर ट्रेनिंग. तो उन्होंने अपने जो एम्प्लॉइज हैं उनको ट्रेनिंग के लिए अब्रॉड भेजने का प्लान किया. एंड दे इंपोर्टेड मशीन्स टू मेंटेन द क्वालिटी ऑफ फूड. और उन्होंने कुछ मशीन्स भी जो है इंपोर्ट करवाई हैं ताकि वो अपने जो क्वालिटी है उसको और बेटर कर सकें. द कंपनी मेक श्योर ओनली फ्रेश फूड इज सर्व टू देयर कस्टमर. और उन्होंने इंश्योर किया कि वो फ्रेश फूड ही सर्व करेंगे. सो एट नाइट दे डिस्ट्रीब्यूटेड लेफ्ट ओवर फूड इन नियर बाय स्लम एरिया. और वो स्लम एरिया में भी जो फूड है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं. सो टू इंक्रीज प्रॉफिट मार्जिन the supervisors take special care that there is minimum wastage and maximum utilization of resources. So profit बढ़ाने के लिए वो ये भी इंश्योर कर रहे हैं कि वो मिनिमम वेस्टेज हो और मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हो रिसोर्सेज का. तो अब इसमें हमें फाइंड आउट करना है, हमें आइडेंटिफाई करना है इंपॉर्टेंस बाय कोटिंग द लाइंस. राइट. तो अगर हम इसमें आइडेंटिफाई करें तो पहली लाइन जो है अगर आप देखें तो कौन सी है, मैनेजर्स प्लान टू ऐड न्यू वेराइटी ऑफ फूड आइटम्स इन देयर मेनू. इससे हमें पता लग रहा है कि मैनेजमेंट creates a dynamic organization. Here we are talking about that management is dynamic because they are looking forward to add the food items in their menu. तो वो add up करना चाह रहे हैं नई चीज. सेकेंड जो लाइन हम कोट करेंगे, मैनेजमेंट सेंड देयर एफिशिएंट एम्प्लॉइज अब्रॉड फॉर ट्रेनिंग. और वो अपने एम्प्लॉइज को अब्रॉड भेज रहे हैं ट्रेनिंग के लिए. इससे क्या हो रहा है, इससे जो एम्प्लॉइज है उनका पर्सनल ऑब्जेक्टिव मीट हो रहा है. जब वो ट्रेनिंग पे जाएंगे तो उनकी जो नॉलेज है, स्किल लेवल है और बेटर होगा. राइट. तो ये हमारा सेकेंड पॉइंट हो जाता है. देन थर्ड, सुपरवाइजर टेक स्पेशल केयर दैट देयर इज मिनिमम वेस्टेज एंड मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज. तो यहां पर मैनेजमेंट हेल्प कर रहा है किस चीज में, इंक्रीजिंग द एफिशिएंसी, क्योंकि हम कॉस्ट पर फोकस कर रहे हैं कि मिनिमम वेस्टेज हो और मैक्सिमम आउटपुट जनरेट हो. राइट. तो ये हो गया हमारा इस केस स्टडी का सॉल्यूशन. सो आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड ऑल दीज पॉइंट्स. तो वी हैव कंप्लीटेड ऑल द पॉइंट्स ऑफ दिस क्लास. वी विल कंटिन्यू विद द नेक्स्ट पॉइंट्स इन द नेक्स्ट क्लास. तो आज के लिए इतना ही. तो अच्छे से गो थ्रू करना है इसको होमवर्क में और रीड करना है, केस स्टडीज को अटेम्प्ट करना है ताकि और कंफर्टेबल हो हम in attempting all the case studies. So goodbye for now. See you in the next class.